Hello friends, welcome to another practice question of quadratic equations. This is the 47th question in the series. I will strongly urge you to go back and watch the previous 46 as well. The link to the entire playlist is down there in the description. This question was asked in the CBSE examinations of 2013. So let's start solving this one. Okay, this question, we have solved many such questions before. Okay, you can actually refer the last 5 questions, that is 41 to 46 or 42 to 46, and all of them are pertaining to mostly speed, distance and time itself. So the question, let's start solving this one. This question says, while boarding an aeroplane, a passenger got hurt and the pilot, showing promptness and concern, made arrangements to hospitalize the injured, and so the plane started late by 30 minutes to reach the destination 1500 kilometers away in time. The pilot increased the speed by 100 kilometer per hour. Find the original speed per hour of the plane. So there are two conditions given here. One is original speed and one is increased speed. Original speed, let's say, is x. This x is what we have to find. So the increased speed will be x plus 100 kilometers per hour. It is given in the question. Okay, the distance in both the cases, distance is 1500 kilometers here, and here also in the second case, distance 1500 kilometer here. Here our distance diya hua hai 1500 kilometer. Ab the time taken in the scenario 1, the time taken t1 is distance upon speed, which is 1500 upon x, and the time taken t2 in this scenario is 1500 upon x plus 100. Now one important thing to note here is that you have to understand the two conditions really well. Okay, you have to understand the two conditions really well. Why I say that is because the question says that he covered the distance of 1500 kilometers in both the cases, and in the second case he started 30 minutes late, which means he took 30 minutes less in the second case. इसका मतलब है कि जब पहले जब नॉर्मल स्पीड पर चलता तो टाइम लगा t1, और t1 में से अगर मैं t2 को घटा दूं तो मुझे मिलता है 30 मिनट्स. अब 30 मिनट्स को मुझे आवर्स में कन्वर्ट करना है, क्योंकि सारी स्पीड पर आवर दी हुई है. तो ये 30 मिनट्स को जब मैं आवर्स में कन्वर्ट करूंगा तो हो जाएगा 30/60, यानी कि 1/2. तो ये कह रहा है कि t1 माइनस t2 इज हाफ. व्हाई? बिकॉज जब स्पीड इंक्रीज किया तो आधा घंटा कम टाइम लगा. ओके, स्पीड जब इधर इंक्रीज कर दिया उसने, x प्लस 100 कर दिया, तो उसे आधा घंटा कम टाइम लगा. अब मैं एक इक्वेशन और दो वेरिएबल तो सॉल्व नहीं कर सकता हूं, तो मुझे t1 और t2 दोनों को x के टर्म में लिखना पड़ेगा यहां से. ठीक है, तो t1 हमें पता है क्या है, वो है 1500 अपॉन x, माइनस t2 हमें पता है क्या है, ये है 1500 अपॉन x प्लस 100, और ये बराबर है 1/2 के. ओके, ये बराबर है 1/2 के. अब हमें बस इस इक्वेशन को सॉल्व करना है. याद रखिएगा, इस पूरे वर्ड प्रॉब्लम का जो मेन चैलेंज है वो है इस सिंपल इंग्लिश को कन्वर्ट करके हमें इस इक्वेशन तक आना है. अब हम 1500 को कॉमन ले लेते हैं. ओके, और ये बन जाएगा 1/x माइनस 1/x+100 इज इक्वल टू 1/2, और क्रॉस मल्टीप्लाई करने पर ये हो जाएगा 1500 इंटू 2 इज इक्वल टू x plus 100 minus of x, and this whole thing divided by x into x plus 100, and this is equal to 1, क्योंकि मैं इस 2 को यहाँ cross multiply कर चुका हूँ. तो ये हो जाएगा 3000 into 100, क्योंकि इस x से ये x चला जाएगा, और denominator को मैं RHS में ले जा रहा हूँ. तो 3000 into 100 ये बन जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस 100x. ओके, और अब हमको क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनता दिख रहा है. तो ये सारे टर्म्स अगर मैं RHS में ले जाऊँ तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस 100x माइनस ऑफ 3, 1, 2, 3, 4, 5 0s इज इक्वल टू 0. अब देखिए, इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करना एकदम आसान है. 600 और 500 में ये ब्रेक हो जाएगा. तो ये इक्वेशन को मैं ऐसे लिख सकता हूँ, प्लस 600x माइनस 500x माइनस 600 इंटू 500 इज इक्वल टू 0.
और अब इसे फैक्टराइज कर लेते हैं, तो एक्स इंटू एक्स प्लस 600 माइनस ऑफ 500 इंटू एक्स प्लस 600 इज इक्वल टू 0। सोल्यूशन हो जाएगा एक्स प्लस 600 इंटू एक्स माइनस 500 इक्वल टू 0। अब देखिए यहाँ से हमें वैल्यू मिल रही है एक्स इक्वल टू माइनस ऑफ 600, पर स्पीड नेगेटिव नहीं हो सकती है क्योंकि एक्स को हमने स्पीड अज्यूम किया है, तो स्पीड नेगेटिव नहीं हो सकती है, तो इस वैल्यू को मुझे इग्नोर करना पड़ेगा। और एक्स माइनस 500 को जब मैं 0 से इक्वेट करूंगा तो मुझे मिलता है एक्स इक्वल टू 500। ठीक है, तो जो ओरिजिनल स्पीड था जिसे हमने एक्स माना था, ये एक्स है इक्वल टू 500 और ये हमारा आंसर है। क्वेश्चन कह रहा था फाइंड द ओरिजिनल स्पीड पर आर ऑफ द प्लेन, तो द ओरिजिनल स्पीड पर आर ऑफ द प्लेन इज 500। ठीक है, दिस इज द सोल्यूशन टू द क्वेश्चन। मैं काम के क्वेश्चन लाता रहूंगा। आई होप यू डू फाइंड द सोल्यूशन यूजफुल। प्लीज डू लाइक शेयर कॉमेंट एंड सब्सक्राइब। इन केस यू वॉन्ट मी टू सॉल्व एनी अदर क्वेश्चन फॉर यू, डू पुट डाउन योर क्वेरीज एट द व्हाट्सएप नंबर मेंशनड इन द डिस्क्रिप्शन। टिल देन कीप वर्किंग हार्ड, कीप प्रैक्टिसिंग हार्ड। चीयर्स एंड गॉड ब्लेस।